everyone, welcome to the sociology class. Today we are going to learn about a very important topic, that is alienation. It is given by one of the most important classical thinker of sociology, Karl Marx. I know so many of you are done with CUET exams and are now preparing for further exams like DU and NET is also coming. So it is important that we cover as much important topics as we can in this little time span that we have. Okay. So I am your educator Bhairavi Bharadwaj and this is the Telegram channel that you have to join if you are watching my video for the first time. Please join this Telegram because all the PDFs, all the free materials you will find on this Telegram only. Okay, so alienation is a kind of topic that comes in all the exams, chahe wo NET ho, GATE ho, UPSC ho, any exam. Alienation is that one topic that you need to understand if you want to score good marks in any kind of exam related to sociology that you are preparing for. Okay, so let us start and understand what is alienation. And I hope that in this video, you are going to complete alienation completely. Further notes I will provide on my Telegram. So let us start and understand what is alienation is all about. So before starting, we need to understand a little bit about alienation in general terms and what is the background of alienation. So alienation ka agar hum dictionary mein meaning dekhenge, iska matlab hota hai stranger. Stranger means jab aapko aisi feeling aati hai ki aapko lagta hai ki aap odd one out hai. You know the feeling of odd one out when you don't feel that you belong somewhere. To wo us feeling ko kehte hai alienation. Alienation is a central concept in many Marx early writings. Marx ki jitni bhi writing hai, jitni bhi work hai Marx ke, Karl Marx ke. Alienation एक central concept है, बहुत important है. For Marx, man's own deed in government, wealth and culture became to him an alien power standing over against his instead of being ruled by him. तो Karl Marx के हिसाब से जो इंसान की चीज़ें होती हैं, जो भी वो करता है अपने एक life span में related to government, wealth, culture, वो सब एक time के बाद alien हो जाती हैं. Means belongingness जो होता है वो ख़त्म हो जाता है. ठीक है, मैन इज दस डिवाइडेड विद इन हिमसेल्फ एंड फ्रॉम हिज फॉलोअर्स, नेवर ट्रूली एट होम, नेवर ट्रूली होल. देखो, कार्ल मार्क्स का ऐसा कहना था कि एक टाइम के बाद आप इतने ज़्यादा चीज़ों को लेके इतना स्ट्रेंजर हो जाते हैं, इतना स्ट्रेंज फील करने लगते हैं, एक बिलोंगिंगनेस ख़त्म हो जाती है कि आपको कभी लगता नहीं है यू आर एट होम. आपको हमेशा लगता है दैट यू डोंट बिलोंग एनी वेयर, है ना. घर में क्या होता है, वेन वी आर एट होम वी नो वी बिलोंग देयर, है ना. बट किसी दूसरे के घर में जब आप जाते हैं तब आपको ये फीलिंग नहीं आती है. सो कार्ल मार्क्स कह रहे हैं यहाँ पर कि बिकॉज ऑफ कैपिटलिज्म, बिकॉज ऑफ ऑल द रीजंस दैट वी आर गोइंग टू स्टडी आगे, तो उन सब रीजंस की वजह से हमें एलियनेटेड फील होता है. और चाहे लाइफ में आप कुछ भी करें, बहुत सारे फैक्टर्स हैं उसके, गवर्नमेंट, वेल्थ, कल्चर, ठीक है, और आपको लाइफ में कभी भी एक होल फीलिंग नहीं आती, आपको कभी भी कंप्लीट फील नहीं होगा. यू विल ऑलवेज फील दैट यू डजेंट बिलोंग इन दिस थिंग. क्या है क्या नहीं उसके बारे में हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे, बट आई होप आपको एक छोटा आइडिया लग गया होगा कि एलियनेशन किस बारे में है. तो मार्क्स ने ये जो आइडिया है एलियनेशन का, ये लिया था हेगल से. हमें पता है कि काफ़ी कुछ हेगल से लिया है कार्ल मार्क्स ने. एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म भी है जो कि ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो अगर आपको पता हो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा. हेगल व्यूड एलियनेशन, वेल्थ, स्टेट, पावर एज थिंग्स स्ट्रेंज फ्रॉम मैन्स नेचर. अब देखो, हेगल ने कहा था कि एलियनेशन कब होता है, जब ये जो वेल्थ या ये जो गवर्नमेंट पावर होती है, ये सारी चीज़ें मैन के नेचर से अलग होती हैं, स्ट्रेंज्ड होती हैं. हेगल ने सिर्फ और सिर्फ एलियनेशन को थॉट में यूज़ किया था, उन्होंने कभी उस पर थ्योरी नहीं बिल्ड की. थ्योरी उसको यूज़ करके बिल्ड की थी कार्ल मार्क्स ने, ठीक है. तो हेगल के बारे में अगर क्वेश्चन आता है तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए. According to Karl Marx, the material conditions of life generate alienation. Very important line, याद रखना. Karl Marx के हिसाब से alienation की condition जब आती है तो वो इसीलिए आती है क्योंकि हमारी life में बहुत ज़्यादा material conditions होती हैं. Material conditions मतलब आपको मैंने already culture में पढ़ाया है, material culture and non-material culture. So अगर आपने वो video देखा होगा तो आपको इसका meaning clear होगा. कहने का मतलब ये है कि जो ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम देख सकते हैं, जिनको हम फील कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, वो एलियनेशन क्रिएट करती हैं, ठीक है. मटेरियल थिंग्स हो गया जैसे मनी, है ना, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, रिलीजियस,
ये सारी ही चीज़ें एलियनेशन कहीं ना कहीं लाती हैं हमारे लिए. तो इंस्टीट्यूशंस जो हैं इकोनॉमिक पॉलिटिकल और रिलीजियस दे जनरेट एलियनेशन. तो ये आपको याद रखना है कि एलियनेशन होता किससे है और स्पेशली कार्ल मार्क्स ने क्या कहा था. फॉर मार्क्स बोथ रिलीजन एंड इकोनॉमिक एक्टिविटी क्रिएट कंडीशन ऑफ एलियनेशन. याद रखना मार्क्स ने कहा था कि रिलीजन और इकोनॉमिक रिलेटेड एक्टिविटीज़ जो हमारी होती हैं वो ही सबसे ज़्यादा एलियनेशन की कंडीशन को क्रिएट करती हैं. ठीक है. नाउ कार्ल मार्क्स फोकस वॉज एंड इकोनॉमिक एलियनेशन एज फाउंड इन कैपिटलिस्ट सिस्टम. अब हमें पता है कार्ल मार्क्स इज फेमस फॉर हिज कैपिटलिस्ट थ्योरी. सो ही हैज गिवन द ऑल द रीजंस ऑफ इकोनॉमिक एलियनेशन टू कैपिटलिस्ट सिस्टम. ओके. इट अफेक्टेड एवरी एस्पेक्ट ऑफ मैंस लाइफ. एलियनेशन ने इंसान की जितनी भी लाइफ की और भी जो एरियाज हैं उनको भी अफेक्ट किया है. दैट वॉज सेड बाई कार्ल मार्क्स. सो दिस थिंग्स यू हैव टू रिमेंबर. When I will give you the PDF, please इसे अच्छे से पढ़िएगा. इसमें अच्छे से आपका alienation topic cover हो जाएगा. Now, the main theory of alienation. देखो, to Marx, work the production of goods and services. Work का मतलब क्या है Marx के लिए? Goods and services को बनाना, goods and services का production. Holds the key to human happiness and fulfillment. जब हम काम करते हैं, Karl Marx का ऐसा कहना है कि जो हम काम करते हैं वही हमारे लिए सबसे ज़्यादा happiness का source होता है. है ना. वर्क बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और हमारे लिए प्राइमरी एक्टिविटी है. प्राइमरी एक्टिविटी मतलब देखो अभी तुम लोग पढ़ रहे हो. क्यों पढ़ रहे हो? एग्जाम देके सबको कुछ ना कुछ काम ही तो करना है सो दैट यू कैन अर्न मनी, यू कैन सस्टेन लाइफ. है ना. तो वर्क बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है और एक बहुत ज़्यादा प्राइमरी एक्टिविटी है ह्यूमन लाइफ की जो आपको करना ही करना है. चाहे आप पढ़े लिखे हो चाहे आप ना हो. है ना. जो लोग एजुकेटेड नहीं होते हैं क्या वो काम नहीं करते हैं? वो भी काम करते हैं. सो एज सच इट कैन प्रोवाइड द मीन्स ईदर टू फुलफिल मैन्स पोटेंशियल और टू डिस्टॉर्ट एंड परवर्ट हिज नेचर एंड हिज रिलेशनशिप विद अदर्स. तो सोसाइटी में रहने के लिए दूसरों के साथ जो हमारा रिलेशनशिप होता है उसको मेंटेन करने के लिए एवरीथिंग फॉर ईच एंड एवरीथिंग फर्स्ट वी नीड मनी एंड फॉर मनी वी नीड वर्क. ओके. In his early writings, Marx developed the idea of alienated labor. मतलब कि जब शुरू में कार्ल मार्क्स ने alienation के बारे में लिखना start किया था तो उन्होंने बात की थी alienated labor की. ठीक है. Alienation means that man is cut off from his work. याद रखना according to Karl Marx, alienation का मतलब होता है अपने काम से कट ऑफ हो जाना, वर्क से कट ऑफ हो जाना, means हट जाना. He is separated or different from his labor. Means जो काम हम कर रहे हैं वो काम ही हमारा नहीं है. This is called alienation according to Karl Marx. ठीक है. As such, he is unable to find satisfaction and fulfillment in performing his labor or in the products of his labor. Unable to express his true nature in his work, he is estranged from himself. He is a stranger to his self. देखो अभी मैं अगर मान लो किसी फॉर्म के लिए काम कर रही हूँ. इफ़ आई एम वर्किंग, इफ आई एम टीचिंग यू ऑन अन अकेडमी, लेट्स से आई एम टेकिंग एग्जाम्पल ऑफ अन अकेडमी. बट इसका ये मतलब नहीं है कि आई एम जजिंग अन अकेडमी और एनीथिंग एल्स. ओके. सो आई एम गिविंग एग्जाम्पल टू मेक यू अंडरस्टैंड. देखो मान लो कि मैं अन अकेडमी में काम करती हूँ. ठीक है. अब मैंने PPT अपने हिसाब से बनानी है बट अन अकेडमी मुझसे कहेगा कि नहीं ये वाले फॉन्ट मत यूज़ करो, ये वाले फॉन्ट यूज़ करो, या ऐसे मत लिखो ऐसे लिखो, या डिज़ाइन ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा होना चाहिए, तुम ऐसे मत बोलो जैसे वो कह रहे हैं वैसे बोलो. ठीक है. या ज़्यादा एग्जांपल्स मत दो. अब बात क्या है कि मेरा काम जो था जो मुझे करना था वो मेरा काम, मेरा जो लेबर है वो अब उनका हो गया है ना. जो भी मैं कह रही हूँ जो भी मैं कर रही हूँ उसमें मेरी कोई ओनरशिप ही नहीं है. समझ में आ रही है ये बात? यही पे कार्ल मार्क्स कहना चाहते हैं कि हम अपने लेबर से ही सेपरेट हो जाते हैं. वहाँ पे फिर एलिनेशन आ जाता है. ठीक है. हमें सेटिस्फैक्शन नहीं होता है, हमें फुलफिलमेंट नहीं होता है क्योंकि हमारा कोई रोल ही नहीं होता है उस चीज़ में. सो लेट्स से एक एग्जांपल लेते हैं हम यहाँ पे. लेट्स से एक लेबर है. ठीक है. एक लेबर अगर कोई प्रोडक्ट बना रहा है तो उसका कलर, उसका डिज़ाइन, उसकी फंक्शनैलिटी, एवरीथिंग इज़ पहले से डिसाइडेड और मे बी उसका बॉस डिसाइड करेगा कि क्या होना चाहिए. लेबर का वहाँ पे कोई रोल नहीं है. ही इज़ जस्ट मेकिंग द प्रोडक्ट एंड गिविंग इट टू द ओनर. ठीक है. तो लेबर का जो यहाँ पे लेबर का मतलब वो नहीं है जो एक वर्कर होता है. लेबर मीन्स कि जो काम मैं कर रही हूँ, जो अपना मेंटल पावर, फिजिकल पावर यूज़ करके जो चीज़ मैं बना रही हूँ उसी को मैं ओन नहीं कर सकती हूँ. इस वजह से क्या होता है कि कहीं ना कहीं एलिनेशन आ जाता है. इस बारे में कार्ल मार्क्स यहाँ पे बात कर रहे हैं कि जब आपका जो काम है वो ही आपसे सेपरेट हो जाता है तब वहाँ पे एलिनेशन आ जाता है. आई होप आपको ये चीज़ क्लियर होगी.
Since work is a social activity, alienation from work also involves alienation from others. क्योंकि work एक social activity है. Social activity means अगर आप कहीं पे काम कर रहे हैं तो आपको और भी लोग वहाँ पे मिलेंगे ना, आपको और भी fellow workers मिलेंगे जिनके साथ आप काम करते होंगे, तो आप उनसे भी alienated हो जाते हैं. ऐसा Karl Marx ने बोला, ठीक है. The individual is cut off from his fellow workers as well. Marx believed that work provided the most important and vital means for man to fulfill his basic needs, his individuality and his humanity. Karl Marx का कहना था कि जो काम है वो provide करता है इंसान को बहुत ही ज़्यादा important चीज़, वो है अपनी basic needs को पूरा करना, ठीक है. By expressing his personality in creation of a product, the worker can experience a deep satisfaction. देखो, जब आप कोई काम करते हो तो आप उसमें अपनी क्रिएटिविटी लगाते हो, है ना, अपनी पर्सनालिटी कहीं ना कहीं उसमें शो करते हो. अगर आप वो चीज़ नहीं कर पा रहे तो आपको सेटिस्फैक्शन नहीं होगा. इन सीइंग हिज प्रोडक्ट यूज्ड एंड अप्रिशिएटेड बाय अदर, ही सेटिस्फाइड्स देयर नीड्स एंड देयर बाय एक्सप्रेसेस हिज केयर एंड ह्यूमैनिटी फॉर अदर्स. अगर आप कोई काम कर रहे हैं और लोग उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, लोग उसको पसंद कर रहे हैं, तो क्या होगा, कहीं ना कहीं आपको एक सेटिस्फैक्शन होगा. यू कैन सी दैट हाँ, ये मेरा काम है, लोग इससे सेटिस्फाइड हैं. बट लेट सी कि मैं अनअकैडमी पे पढ़ा रही हूँ या मैं किसी भी वेदांतु बायजूस किसी भी एक कंपनी में मैं पढ़ा रही हूँ, बट सारा क्रेडिट उनको जा रहा है, नोबडी इज सीइंग माई वर्क. ओके, सो क्या होगा, मुझे एलिनेशन होगा क्योंकि मुझे सेटिस्फैक्शन तो होगा नहीं, है ना. इन अ कम्युनिटी वेयर एवरी वन वर्क फॉर हिमसेल्फ एज वेल एज फॉर अदर्स, वर्क इज कम्प्लीटली फुलफिलिंग एक्टिविटी. देखो, जब हम वैसी सोसाइटीज़ में जाते हैं, ट्राइबल सोसाइटीज़ हो या इस तरह की कोई भी सोसाइटी हो, तो जब कम्युनिटी वर्क होता है, कम्युनिटी मीन्स कि एक ऐसी जगह जहाँ पे वी फीलिंग हो, जहाँ पे बिलोंगिंगनेस हो, है ना, जब हम वहाँ पे काम करते हैं तो हमें ज़्यादा फुलफिलिंग फील होता है, ज़्यादा सेटिस्फैक्शन फील होता है, क्योंकि हमारा काम जो होता है उसको कहीं ना कहीं अप्रिशिएट किया जाता है. बट अगर आप किसी फर्म में, आप किसी ऐसी फर्म को ले लो आजकल जो ये कॉल सेंटर्स वगैरह होते हैं, नोबडी सीज देयर वर्क कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, है ना. दे आर गेटिंग पेड, दे आर गेटिंग लॉट्स ऑफ मनी, बट दे आर नॉट हैप्पी बिकॉज उनका काम कहीं पे दिख नहीं रहा है. दे आर नॉट गेटिंग अप्रिशिएटेड ऑफ व्हाट दे आर डूइंग. आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही हो, ठीक है. सो मार्क्स ने क्या कहा, मैन्स रिलेशनशिप टू हिज वर्क हैज बीन डिस्ट्रक्टिव बोथ टू ह्यूमन स्पिरिट एंड टू ह्यूमन रिलेशनशिप. अब देखो, होता क्या है कि काम इस तरह का होता है कि आप दूसरों से भी कट जाते हो, है ना. अभी हमने देखा कि वर्क एक सोशल एक्टिविटी है, आप दूसरे लोगों को भी तो इन्वॉल्व करोगे, आपका ग्रुप होगा, आपके फ्रेंड्स बनेंगे. बट काम आजकल ऐसा होता है जिसमें सेटिस्फैक्शन नहीं है, और लोग भी खुद भी अपने काम में इतना उलझे होते हैं कि आपको टाइम ही नहीं मिलेगा कि आप किसी से बात कर पाएँ, आप किसी के साथ यू नो कम्युनिटी बिल्डअप कर पाएँ. आज के टाइम में लोग बहुत ज़्यादा इंडिविजुअलिस्टिक हैं, ये तो हमें पता ही है. हो सकता है मैं जहाँ काम करती हूँ वहाँ पे मेरे नेक्स्ट कौन बैठता है मुझे उसके बारे में भी नहीं पता. क्यों? क्योंकि मुझे टाइम ही नहीं मिलता है बात करने का, इतना ज़्यादा काम है, इतना ज़्यादा फॉर्म के अकॉर्डिंग हमें काम करना है ना. तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि Karl Marx कहना चाहते हैं. फॉर मार्क्स द प्रोडक्ट ऑफ लेबर that is goods were started to be used as commodities to be exchanged for other goods, alienation originated. Karl Marx का कहना है कि जब तक हम अपने लिए प्रोड्यूस कर रहे थे तब alienation नहीं था, जब हमने एक्सचेंज करना शुरू किया कमोडिटीज को दूसरे गुड्स के लिए, वहाँ से alienation का ओरिजिनेशन हुआ. तो ये लाइन आप याद रखिएगा कि Karl Marx ने क्या कहा था कि alienation कहाँ से ओरिजिनेटेड हुआ. With the introduction of money as a medium of exchange, they became commodities for buying and selling. फिर क्या होता है, फिर मनी इंट्रोड्यूस हो जाती है, तो मनी का कॉन्सेप्ट आ जाता है, बाइंग एंड सेलिंग वगैरह स्टार्ट हो जाता है. द प्रोडक्ट ऑफ लेबर बिकेम द ऑब्जेक्ट्स. अब यहाँ पे जो प्रोडक्ट एक लेबर बना रहा है वो एक तरह का बस ऑब्जेक्ट बन जाता है. नो लॉन्गर अ मीन्स ऑफ फुलफिलिंग द नीड्स ऑफ इंडिविजुअल एंड द कम्युनिटी. मतलब वो बस एक मार्केट का ऑब्जेक्ट बन के रह जाता है, ना कि कोई फुलफिलिंग फीलिंग उसको आएगी, ना ही कोई सेटिस्फैक्शन आएगा कि ही इज डूइंग समथिंग, ठीक है. फ्रॉम एन एंड इन देमसेल्व्स दे बिकेम अ मीन्स टू एन एंड, अ मीन्स फॉर एक्वायरिंग गुड्स एंड सर्विसेज नेसेसरी फॉर सर्वाइवल. पहले क्या हो रहा था कि वो एक अपने ही लिए प्रोडक्ट्स बना रहे थे, है ना, तो वो क्या था, एंड इन इटसेल्फ था उनके लिए, वो वहीं पे ख़त्म हो रही थी चीज़ें. बट अब क्या हो गया, अब वो गुड्स बनाते हैं, then they need other goods also, है ना. If a labor is making something, let's say a doll, तो उसको अपने बेबी के लिए भी डॉल खरीदना होगा ना, बट वो डॉल नहीं ले जा पाएगा जो उसने खुद बनाई है एक कंपनी में जहाँ वो काम कर रहा है. ही नीड्स टू गेट द मनी एंड देन ही विल गो एंड बाई इट, ठीक है. गुड्स आर नो लॉन्गर अ पार्ट ऑफ इंडिविजुअल हु प्रोड्यूस देम. देखो, जो लोग गुड्स को बना रहे हैं, Karl Marx ने कहा था, वो गुड्स उनकी लाइफ का पार्ट ही नहीं है,
फॉर एग्जाम्पल, मान लो मैं एक बहुत बड़ी एसी की कंपनी में काम करती हूँ, ठीक है। अब मुझे मिलते हैं बहुत ही कम पैसे, मैं मुझे इतने पैसे नहीं मिलते हैं कि मैं एक एसी अफोर्ड कर सकूँ अपने घर में, बट मैं काम ऐसी जगह करती हूँ जहाँ एसी बनते हैं। मेरा जो काम है वो कहीं ना कहीं एसी बनाने के प्रोसेस से जुड़ा हुआ है, तो तुम समझ रहे हो ये चीज़। सो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी कि जो गुड्स बनाने में मैं हेल्प कर रही हूँ वो मेरे ही काम नहीं आ रहे हैं अल्टीमेटली, ठीक है। इन दिस वे प्रोडक्ट हैज़ बिकम एलिनेटेड। तो इस तरह से क्या होता है कि प्रोडक्ट से भी आप एलिनेट हो जाते हो, जो प्रोडक्ट आपने ही बनाया है आप उससे भी एलिनेटेड हो, ठीक है। एलिनेशन इज इंक्रीज बाई द फैक्ट दैट वर्कर्स डू नॉट ओन द गुड्स दे प्रोड्यूस। एलिनेशन बहुत ज़्यादा बढ़ता है इस फैक्ट से कि जो गुड्स वो बना रहे हैं लेबर वर्कर्स, वो ही वो ओन नहीं कर पा रहे हैं। मैंने दिया भी एसी का एग्जाम्पल। फ्रॉम द आइडिया दैट वर्कर्स इज एलिनेटेड फ्रॉम द प्रोडक्ट ऑफ हिज लेबर, अ नंबर ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज अराइज। अब बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे कॉन्सिक्वेंस होते हैं इस एलिनेशन की वजह से, जब एक वर्कर अपने प्रोडक्ट से एलिनेट हो जाता है। क्या क्या है वो कॉन्सिक्वेंस? पहला, द वर्कर बिकम्स सेपरेट फ्रॉम द एक्ट ऑफ प्रोडक्शन सिंस वर्क इज द प्राइमरी ह्यूमन एक्टिविटी। ही बिकम्स एलिनेटेड फ्रॉम हिमसेल्फ। अब उसकी देखो, कोई भी इंसान होता है तो उसकी लाइफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उसका काम ही होता है ना। हम लोग बात करते हैं ना कर्म की, कर्म करो फल मिलेगा वाला। सो अगर आपके काम से ही अगर आप एलिनेट हो गए तो फिर आप अपने आप से भी कहीं ना कहीं एलिनेट हो जाते हैं। अगर आप, बहुत से लोग ऐसे होंगे आई थिंक जो वीडियो देख रहे हैं, जिन्होंने ये चीज़ अपनी लाइफ में कभी ना कभी फील की होगी, ठीक है। व्हेन द वर्कर इज एलिनेटेड फ्रॉम हिज सेल्फ, ही डज नॉट फुलफिल हिमसेल्फ इन हिज वर्क एंड डिनाइज हिज सेल्फ, ही डेवलप्स अ फीलिंग ऑफ मिजरी रादर देन वेल बीइंग, डज नॉट डेवलप फ्रीली हिज मेंटल एंड फिजिकल एनर्जीज, बट इज फिजिकली एग्जॉस्टेड एंड मेंटली डिप्रेस्ड। अब देखो होता क्या है, हम अपने काम से जब एलिनेट हो गए, हमें अपने काम में मज़ा नहीं आ रहा है, काम डिप्रेसिंग हो रहा है, तो फिर हमें किसी चीज़ में मज़ा नहीं आएगा, हम अपना ध्यान रखना भी भूल जाएंगे, हम अपने आप को भी एलिनेट कर देंगे, है ना। और हम जो काम करेंगे उसमें कोई ग्रोथ नहीं होगी, वो हमारे लिए एक प्रॉब्लम बन जाएगी, काम करना मुश्किल हो जाएगा। देयरफॉर द वर्कर फील्स हिमसेल्फ कंफर्टेबल व्हेन ही इज अवे फ्रॉम वर्क। इसीलिए क्या होगा कि जो वर्कर होते हैं वो खुश होते हैं जब वो अपने काम पे नहीं जाते हैं, जब उनको छुट्टी मिलती है तो उनको मज़ा आता है। क्यों? क्योंकि काम ही ऐसा है कि वो उससे एलिनेट हो चुके हैं, ठीक है। व्हाइल एट वर्क ही फील्स रेस्टलेस, पर जब वो काम कर रहे होते हैं तो उनको रेस्टलेस और बुरा खराब फील हो रहा होता है। सो ये कुछ कॉन्सिक्वेंसेज हैं जो होते हैं जब एक वर्कर अपने वर्क से ही एलिनेट हो जाता है। ओके, वर्क सीजेस टू बी एन एंड इन इटसेल्फ, अ सेटिस्फैक्शन एंड फुलफिलमेंट ऑफ ह्यूमन नीड्स। देखो वर्क को हम एक तरह से एंड मानते हैं, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं हम अपनी लाइफ में अगर सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं तो अपने काम के लिए ही तो करते हैं। इट सिंपली बिकम्स अ मीन्स फॉर हिम फॉर सर्वाइवल। अब काम हमारा एंड नहीं होता बाद में, हम उसको बस एज अ मीन्स देने लगते हैं कि हमारा एंड तो बस खर्चा करना है, हमारा एंड तो मनी है, ठीक है, और काम तो बस एक तरीका है कि हमें करना है पैसे के लिए। तो पहले के टाइम पर ऐसा नहीं होता था। एक्चुअल में इम्पॉर्टेंट है कि हमारा जो वर्क है वो हमारा एंड होना चाहिए। एंड मीन्स कि वो हमारा अल्टीमेट गोल होना चाहिए, वो चीज़ हमें करते रहना है। बट अब क्या होता है, अब वो एक मीन्स बन चुका है, मतलब एक तरीका बन चुका है हमारे सर्वाइवल का। आई होप दिस थिंग इज क्लियर। एज अ मीन्स टू एन एंड वर्क बिकम्स बोरिंग। अब जब हमारा काम एक मीन्स है तो वो बोरिंग है, ठीक है, इट कैन नॉट प्रोड्यूस रियल फुलफिलमेंट। ये हम लोगों ने अभी 10 बार पढ़ा कि काम जब हमारा रूटीनाइज हो जाता है, बोरिंग हो जाता है, तो हमें मज़ा नहीं आता है, हमें सेटिस्फैक्शन नहीं होता है। एलिनेटेड फ्रॉम द प्रोडक्ट ऑफ हिज वर्क, द परफॉर्मेंस ऑफ हिज लेबर एंड फ्रॉम हिमसेल्फ, द वर्कर इज ऑल्सो एलिनेटेड फ्रॉम हिज फेलो मैन। ही डज नो टेक इंटरेस्ट देन हिज फेलो बींग और इन देयर प्रॉब्लम्स। ही वर्क्स ओनली फॉर हिमसेल्फ एंड फॉर हिज फैमिली। हम इतने ज़्यादा एलिनेटेड हो जाते हैं कि ना हमें अपने काम में इंटरेस्ट होता है, ना हमें जो एक्टिविटी हम क्रिएट कर रहे हैं, जो प्रोडक्ट हम बना रहे हैं उसमें इंटरेस्ट होता है। बस हमारा जो मोटिव होता है वो होता है काम करना और अपनी फैमिली के लिए और अपने लिए मनी जनरेट करना। ओके, मार्क्स एम्फसाइज द इकोनॉमिक सिस्टम द इंफ्रास्ट्रक्चर एज द फाउंडेशन ऑफ सोसाइटी। याद रखना कि कार्ल मार्क्स ने इकोनॉमिक सिस्टम के ऊपर सारा फोकस किया था, ठीक है। उनका कहना था कि जो भी सोसाइटी में होता है, वट एवर हैपन्स इन अ सोसाइटी, इट हैपन्स बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक सिस्टम, ठीक है। और इकोनॉमिक सिस्टम का मतलब क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर को इन्होंने फाउंडेशन ऑफ द सोसाइटी बोल दिया था, ठीक है। फॉर हिम इंफ्रास्ट्रक्चर कैन बी डिवाइडेड इन टू पार्ट्स। ये भी आपको याद रखना है कि इकोनॉमिक सिस्टम या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर इज डिवाइडेड इन टू पार्ट्स, दैट इज फोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन एंड रिलेशंस ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है।
According to Karl Marx, the forces of production, that is, means used for producing goods, can change the relation of production, relations between those who produce and those who own. देखो forces of production के बारे में जो Karl Marx ने कहा था, इसका मतलब होता है वो चीज़ें जिनको use करके हम कोई goods को produce करते हैं, ठीक है, वो machinery हो सकती है या labor power हो सकती है, कुछ भी. उसकी वजह से क्या होता है कि जो हमारे रिलेशन ऑफ प्रोडक्शन है, यानी रिलेशन बिटवीन वो जो बना रहा है गुड और वो जो उसको ओन कर रहा है, उनके बीच में रिलेशन जो है वो चेंज हो जाता है. नाउ अंडर फ्यूडलिज्म एंड एग्रेरियन इकोनॉमी इज द मेन फोर्स ऑफ प्रोडक्शन. लैंड ओनर्स एंड लैंड लेबर्स फॉर्म टू ग्रुप्स ऑफ रिलेशन. तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्यूडलिज्म में क्या होता है. अग्रेरियन इकोनॉमी यानी जो अग्रीकल्चर है वो हमारा मेन फोर्स ऑफ प्रोडक्शन होता है, क्योंकि वहाँ से सारे गुड्स एंड सर्विसेज भी जनरेट. लैंड ओनर्स एंड लैंडलेस लेबर्स जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, वो दो तरह के ग्रुप रिलेशन हो जाते हैं. लैंड ओनर्स यानी जिनके पास लैंड होता है वो हमारे हो जाएंगे हैव्स, और जो लैंडलेस लेबर्स हैं वो हो जाएंगे हैव नॉट्स. तो आई होप आपको ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया हो. अंडर कैपिटलिज्म द रॉ मटेरियल एंड मशीनरी यूज फॉर मैन्युफैक्चरिंग आर द मेजर फोर्सेज ऑफ प्रोडक्शन. तो देखो कैपिटलिज्म में जो रॉ मटेरियल होता है और जो मशीनरी होती है, मैंने बताया ना, ऐसी चीज़ें जिनको यूज़ करके हम प्रोडक्ट को क्रिएट करते हैं, ये मेन फोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन होते हैं. तो ये याद रखना. द रिलेशंस बिटवीन दोज हु ओन द कैपिटल एंड दोज हु डू नॉट आर एस्टैब्लिश्ड इन अ कैपिटलिस्ट इकोनॉमी. और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में हमें दो तरह के लोग मिलते हैं, दो तरह के Karl Marx की लैंग्वेज में बोले तो रिलेशंस ऑफ प्रोडक्शन मिलते हैं. एक होते हैं वो जिनके पास कैपिटल होती है और दूसरे होते हैं वो जिनके पास नहीं होती है, मीन्स दे डोंट हैव. So have and have not. Okay. The capitalist own the force of production while workers simply own their labor. ये चीज़ आपको अभी तक तो क्लियर हो गई होगी कि जो कैपिटलिस्ट होते हैं जो कैपिटलिस्ट होते हैं वो सारे फोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन को ओन करते हैं और वर्कर सिंपली अपना लेबर ओन करते हैं, विच वॉज वेज अर्नर्स. उनको वेज मिलती है काम करने के लिए, ठीक है. Marx argues that in capitalist economy, a small minority own the forces of production. देखो जितने भी forces of production है, means मशीनरी, रॉ मटेरियल, ये सारा अंडर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी बहुत ही छोटा, यानी स्मॉल माइनॉरिटी ग्रुप का मतलब है कम लोग इसको ओन करते हैं, ठीक है. द वर्कर नीदर ओन नॉर हैज एनी कंट्रोल ओवर द गुड्स ही प्रोड्यूसेस. और जो वर्कर होते हैं ना तो वो कुछ ओन करते हैं ना तो वो जो गुड्स बना रहे हैं उस पर भी उनका कोई कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है. ये थोड़ा सा बैकग्राउंड स्टोरी है जो आपको पता होना चाहिए अगर आप एलिनेशन को इन डेप्थ पढ़ना चाहते हैं. इसीलिए मैंने ये सारी बातें यहाँ पर ऐड कर दी हैं. लाइक हिज प्रोडक्ट ही इज रिड्यूस टू द लेवल ऑफ अ कमोडिटी. अ मॉनिटरी वैल्यू इज प्लेस्ड ऑन हिज वर्क एंड द कॉस्ट ऑफ लेबर्स आर असिस्ट इन द सेम वे एज द कॉस्ट ऑफ मशीनरी एंड रॉ मटेरियल आर असिस्ट. देखो तुम आप लोगों ने देखा होगा कि जो जिस तरह के प्रोडक्ट हम जाके खरीदते हैं ना, एक टाइम के बाद हमारा जो लेबर होता है वो भी उसी की तरह होने लगता है, उसको एक प्रोडक्ट बना दिया जाता है कि इतने घंटे अगर आपको काम करना है इतने घंटे तो आपको इतना पैसा मिलेगा, है ना. लाइक द कमोडिटी ही मैन्युफैक्चर द वर्कर इज एट मर्सी ऑफ मार्केट फोर्सेस ऑफ लॉ एंड डिमांड. देखो जैसे सामान खरीदने में होता है ना कि इस चीज़ की डिमांड है, इस चीज़ की सप्लाई कम है, वैसे ही लेबर में भी आ जाती है ये सारी चीज़ें. कैसे, जिस चीज़ की डिमांड है उसमें जॉब ज़्यादा होगी. अब UPSC सब लोग क्रैक नहीं कर पाते हैं, क्यों, क्योंकि उसकी सप्लाई बहुत कम है, है ना. तो इस तरह से चीज़ों को समझो यहाँ पे. व्हेन द इकोनॉमिक रिसेशन इज देयर मेनी वर्कर्स लूज देयर जॉब और दे आर गिवन लेस वेज. तो हर चीज़ के लिए जो वर्कर है वो डिपेंडेंट हो जाता है. अगर पूरी सोसाइटी में इकोनॉमिक रिसेशन है तो फिर बहुत सारे लोगों की जॉब चली जाएगी, है ना. ओनली लेबर प्रोड्यूसेस वेल्थ येट वर्कर्स रिसीव वेजेस ओनली अ पार्ट ऑफ वेल्थ. तो जो सब कुछ ओन कर रहा है, देखो शॉर्ट में ये बात है कि जो सारी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है वो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इन सब चीज़ों से, ठीक है. बट लेबर क्योंकि ना तो कुछ ओन कर रहा है प्लस उसका लेबर ही वो खुद नहीं ओन कर पा रहा है तो उसको इन सब चीज़ों से बहुत प्रॉब्लम होगी. द रेस्ट ऑफ द वेल्थ गोज इन द पॉकेट ऑफ कैपिटलिस्ट. ये चीज़ तो हो ही गई कि सारी जो एक्स्ट्रा चीज़ है वो कैपिटलिस्ट की पॉकेट में जाती है. एक्स्ट्रा जो प्रॉफिट्स होते हैं जिसको हम लोग इनकी Karl Marx की लैंग्वेज में कहते हैं सरप्लस वैल्यू, ठीक है. दिस इज एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वर्कर्स. इसी को कहते हैं हम एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वर्कर. वर्कर्स आर ऑलवेज एक्सप्लॉयटेड ड्यू टू द ग्रीड ऑफ कैपिटलिस्ट. क्योंकि जो कैपिटलिस्ट होते हैं जिनके पास सारे मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं वो चाहते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमाइज कर पाएँ प्रॉफिट को. उससे क्या होता है, लेबर गरीब होता रहता है एंड जो ओनर है वो अमीर होता रहता है. सो इट क्रिएट्स अ काइंड ऑफ डिसबैलेंस, ठीक है. कैपिटलिज्म इज बेस्ड ऑन सेल्फ इंटरेस्ट. बोथ वर्कर्स एंड कैपिटलिस्ट वर्क फॉर देयर सेल्फ गेन. तो यहाँ पे सेल्फ इंटरेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है
वर्ड है. क्यों? क्योंकि जो कैपिटलिस्ट होते हैं वो अपना प्रॉफिट बढ़ाने के चक्कर में होते हैं, और बेचारे जो वर्कर होते हैं वो अपने वेजेस बढ़ाने के चक्कर में होते हैं. तो सब लोग अपना अपना यहाँ पे सोच रहे होते हैं कैपिटलिज्म में. तो ये आपको वर्ड याद रखना है, इससे क्वेश्चन बनते हैं. नाउ वी विल सी फीचर्स ऑफ एलियनेशन. कुछ फीचर्स हैं जो आपको याद रखने हैं. पहला है पावरलेसनेस. देखो, पावरलेसनेस का यहाँ पर क्या मतलब है कि एलियनेशन जब होता है तो वो सबसे बड़ा जो रीज़न है उसका कह सकते हैं वो ये है कि आपके पास पावर नहीं होती है, है ना. जो भी चीज़ आप क्रिएट कर रहे हैं ये सारा आप पढ़ के समझ सकते हैं. तो मैं ईजिली इसको शॉर्ट में बता रही हूँ, जब मैं PDF दूंगी तो आप इसे आराम से पढ़िएगा. देखो, जो वर्कर होते हैं उनके पास ऑप्शन ही नहीं होता है कि वो, ये पावर ही नहीं होती है, फ्रीडम ही नहीं होती है कि वो अपना कुछ भी क्रिएटिविटी अपने प्रोडक्ट में दिखा पाए. ठीक है, जैसे मैंने बताया अभी ये मेरा चैनल है तो मैं जैसे चाहूँ वैसे मैं PPT बना सकती हूँ. बट अगर मैं किसी कंपनी के लिए काम कर रही हूँ तो मेरे पास कोई पावर नहीं होगी. जैसे वो कहेंगे मुझे वैसे ही करना पड़ेगा, उससे क्या होगा, उससे मुझे मुझे अपना कहीं पे भी एफर्ट नहीं दिखेगा, मुझे लगेगा कि जो बताया गया वही. सो इज दिस थिंग्स क्रिएट अ काइंड ऑफ एलियनेशन, है ना. अब एक बार इसको देख लेते हैं. देखो, द वर्कर फील दैट वॉट एवर दे आर प्रोड्यूसिंग दे प्रोड्यूस फॉर समबडी एल्स. ठीक है, अब जैसे मैं यहाँ पर अपना चैनल पे पढ़ा रही हूँ तो मुझे एलिनेटेड फील नहीं हो रहा है बिकॉज आई एम इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद माई स्टूडेंट्स. ठीक है, बट इफ़ आई एम वर्किंग फॉर सम फॉर्म, इफ़ आई एम वर्किंग फॉर सम कंपनी, तो क्या होगा, आई एम नॉट इन टू डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद यू ऑल, देन मुझे एलिनेशन होगा. क्यों? क्योंकि मेरा जो काम है वो मुझे लगेगा कि मेरे लिए कहीं है ही नहीं, मेरा काम मुझे दिख ही नहीं रहा है. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? द वर्कर इज इंस्ट्रक्टेड इन ऑल डिटेल्स. आपको पूरी डिटेल दे दी जाएगी, आपको इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे, उसी के हिसाब से आपको काम करना पड़ेगा. ठीक है, हिज ओन वर्कमैनशिप इज लॉस्ट. वर्कमैनशिप लॉस्ट हो जाती है. तो ये सारे फीचर्स हो जाते हैं हमारे पावरलेसनेस के. ठीक है, स्पेशलाइजेशन ऑफ लेबर फर्दर प्रोड्यूसेस रूटिनाइजेशन एंड मोनोटोनी. अब देखो, किसी चीज़ में अगर आप स्पेशलाइज हो, ठीक है, मान लो अगर आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हो उसमें एक ही चीज़ है आपको करना कि उसे किसी आपको कवर चढ़ाना है किसी प्रोडक्ट पे, ये आपका काम है. ठीक है, तो आपको, तो मान लो अगर आपको एक तरह का टास्क दिया गया है आपके काम में जो आपको डेली करना है, तो क्या होगा, रूटीनाइजेशन आ जाएगा. एक ही रूटीन, सेम बोरिंग वर्क, है ना, एक जैसा काम जब आप करते हो तो क्या होता है, मोनोटोनी आ जाता है काम में. देन आपका जो एफिशिएंसी है वो ख़त्म होने लगती है. सो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको इन पावरलेसनेस याद रखना है. इतना डिटेल में नहीं याद करने की ज़रूरत है, बट हाँ फीचर्स आपको याद होने चाहिए. तो फर्स्ट फीचर है पावरलेसनेस. ठीक है, नाउ नेक्स्ट फीचर इज सेंस ऑफ आइसोलेशन. इन द एक्सट्रीम डिवीजन ऑफ लेबर वर्क हैज बीन डिवाइडेड इनटू अ नंबर ऑफ डिफरेंट डिपार्टमेंट्स ईच बीइंग स्पेसिफिक एंड मैनेज बाय स्पेशलिस्ट. देखो, जब आप किसी भी फर्म में काम करते हो तो अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं. ठीक है, सेंस ऑफ आइसोलेशन का क्या मतलब है कि अकेला हो जाना. ठीक है, एक जगह पे आप अकेले हैं. आइसोलेटेड मीन्स क्या होता है, अलोन. ठीक है, तो बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं. The workers in a specialized group work in one department. They do not have any idea about the other department. मतलब कि जो वर्कर्स होते हैं वो एक स्पेशलाइज्ड काम करते हैं तो वो एक डिपार्टमेंट में काम करते हैं, दूसरे डिपार्टमेंट्स में क्या चल रहा है उनको कोई आइडिया नहीं. दे आर नॉट प्रोवाइडेड विद एनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द वर्किंग ऑफ इंटायर सिस्टम. उनको इंटायर सिस्टम के बारे में कोई आइडिया नहीं होता है. ठीक है, दस वर्कर फील आइसोलेटेड एंड निगलेक्टेड. इसीलिए आपको बिलोंगिंगनेस कैसे फील होगी, जब आपको पहले से ही साइड कर रखा है, आपको एक ही चीज़ में डाल दिया, बाकी चीज़ों से आपको कोई मतलब नहीं है, तो आपको आइसोलेशन तो हो गई फील. दे स्टार्ट लूजिंग द फीलिंग ऑफ अटैचमेंट विद द वर्क. अब आपको अटैचमेंट ही नहीं होगा काम से, आपको लगेगा कि यार मेरा तो बस यही काम है, बाकी चीज़ों में मैं कहीं हूँ ही नहीं, मुझे कुछ पता ही नहीं है. ठीक है, सिंस दे आर कंसर्न विद ओनली वन एस्पेक्ट ऑफ इंटायर प्रोडक्शन एंड रिमेन स्ट्रेंजर्स टू द अदर एस्पेक्ट ऑफ वर्क. तो वो एक ही एस्पेक्ट में लगे रहते हैं, दूसरे एस्पेक्ट्स तक नहीं जाते हैं. दिस इज द बिग रीजन ऑफ एलिनेशन. सो फर्स्ट वॉज पावरलेसनेस, सेकेंड इज सेंस ऑफ आइसोलेशन. थर्ड इज मीनिंगलेसनेस. मीनिंगलेसनेस मतलब कि कहीं ना कहीं मीनिंग खत्म हो जाती है. आपको अपने काम में जब मज़ा नहीं आ रहा होगा तो क्या होगा, आपको लगेगा व्हाट आई एम डूइंग, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस, है ना, एक एलियनेटेड फीलिंग होगी. देखो, इन द कैपिटलिस्टिक सिस्टम एंटरप्रेन्योर्स हु हायर द लेबर ओन एवरीथिंग. जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, जो लेबर्स को काम पे रखते हैं, सारी चीज़ें उनके पास होती हैं, मशीन, टूल, रॉ मटेरियल, बिल्डिंग, दस दे हैव एवरी राइट ऑन द फिनिश प्रोडक्ट. तो जो भी फिनिश प्रोडक्ट होता है सारे राइट्स
उसके उनके पास होते हैं. लेट्स टेक एग्जांपल ऑफ अन अकेडमी अगेन. अगर मान लो मैं अन अकेडमी या किसी बायजूस के लिए काम कर रही हूँ, मैंने उनके लिए एक पीपीटी बनाई, तो उस पीपीटी पे अगर मैंने उनको भेज दी या मैंने उनके चैनल पे कर दिया, तो वो पीपीटी फिर उनकी हो गई. समझ में आ रहा है? क्योंकि उन्होंने मुझे पे कर दिया, सो इट्स देयर नाउ. मेरा कहीं उसमें नाम नहीं आएगा. ठीक है. वर्कर्स डू नॉट रिसीव एनी एक्स्ट्रा अपार्ट फ्रॉम देयर वेजेस दो दे पुट हार्ड लेबर टू वर्क. तो वो ज़्यादा काम भी करें, उसके बावजूद भी सारा जो नाम है, सब कुछ है, वो उसका जाएगा जो ओनर है उस चीज़ का. फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ. आईफोन की अगर हम बात करें, अगर हम एप्पल की बात करें, तो सबके मन में अभी एक नाम आ रहा होगा, है ना. बट उसके पीछे कितने लोग हैं, कितने सारे लोग हैं जो उस फॉर्म पे काम कर रहे हैं, उसके अंदर काम कर रहे हैं. नोबडी नोज अबाउट दैट, राइट. दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. दस लेबर इज एक्सटर्नल टू द वर्कर. इट डज नॉट बिलोंग टू हिज एसेंशियल बींग, हिज वर्क. देयरफॉर ही डज नॉट अफर्म हिमसेल्फ बट डिनाइज हिमसेल्फ, डज नॉट फील कंटेंट एंड हैप्पी. सो ये सारे रीजंस हैं जिनकी वजह से जो लेबर है वो बहुत ही कंटेंट फील नहीं करता है, वो अनहैप्पी फील करता है. ठीक है. तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ के समझ सकते हैं. तो फर्स्ट फीचर था हमारा पावरलेसनेस, सेकेंड इज सेंस ऑफ आइसोलेशन, थर्ड इज मीनिंगलेसनेस. नाउ फोर्थ फीचर ऑफ द एलिनेशन इज नॉर्मलेसनेस. नॉर्मलेसनेस क्या होता है? लॉस ऑफ मीनिंग फर्दर लीड्स टू लॉस ऑफ वैल्यूज. मीनिंग का ही खत्म हो जाना. ठीक है. द वर्कर फील्स दैट गोल्स हाईली वैल्यूड इन सोसाइटी आर वेरी फार फ्रॉम हिम. जो भी चीज़ें और लोग फॉलो कर रहे होते हैं, आप उससे एकदम डिटैच हो जाते हैं. आपको लगता है यार मुझे तो ये नॉर्म्स क्या होते हैं, आपको पता है ना नॉर्म्स क्या होते हैं. ऐसी चीज़ें जो इन अ सोसाइटी वी हैव टू फॉलो, दे आर गाइडलाइंस जो हमें अच्छे से ठीक से रखती हैं सोसाइटी में, सो दैट वी डोंट बिकम डेवियंट, है ना. तो नॉर्मलेसनेस मतलब कि नाउ वी डोंट हैव टू थिंक अबाउट दोज थिंग्स, है ना. हमें लगता है कि यार कोई ज़रूरत नहीं है इन सब चीज़ों की, कन्फ्यूज फील होता है ना. ही लूजेस द सेंस ऑफ अचीवमेंट और डायरेक्शन टू रीच हिज गोल्स. एक तरह का अचीवमेंट लाइफ में, गोल्स, डायरेक्शन सब खत्म हो जाता है. आपको समझ में नहीं आता है कि आपको क्या करना है. ही कैन नॉट हैव एनी सेट पैटर्न टू फॉलो. देखा, तो आपको पता ही नहीं है आपको करना क्या है. ये भी क्या है, एक एलिनेशन का फीचर है. ठीक है. ही फील्स रिजेक्टेड एंड नॉर्मलेस. रिजेक्टेड फील होता है, लगता है यार मेरे साथ तो कुछ भी नहीं हो रहा है, मेरा तो कहीं काम ही नहीं दिख रहा है. ही फील्स एज इफ ही इज नॉट अप्रिशिएटेड. हमें लगता है कि हमें अप्रिशिएट नहीं किया जा रहा है जो काम हम कर रहे हैं उसके लिए. वॉट सोसाइटी कंसिडर्स इंपॉर्टेंट, द वर्कर इज ग्रेजुअली लूजिंग फेथ इन देम. धीमे धीमे करके आपका फेथ भी खत्म हो जाता है उस काम में जो आप कर रहे हैं. ठीक है. वर्कर्स फील दैट दे कैन नॉट अचीव सोशली डिजायरेबल गोल्स, बट फर्दर दैट वर्क इज नो लॉन्गर अ गोल इन इटसेल्फ. आपका जो काम था वो आपका गोल ही नहीं रह जाता है अब. ठीक है. नॉर्मलेसनेस मतलब कि सारी इन सब चीज़ों से चीज़ें आपकी खत्म हो जाती हैं, एकदम डिटैच हो जाते हो आप. जिसको कहते हैं ना सब मोह माया है, वही वाली चीज़ हो जाती है. नाउ द लास्ट फीचर ऑफ एलिनेशन इज सेल्फ इस्ट्रेंचमेंट. सेल्फ इस्ट्रेंचमेंट का क्या मतलब है? द वर्कर फील सेपरेटेड फ्रॉम हिमसेल्फ. सेल्फ इस्ट्रेंचमेंट मतलब अपने आप से ही एलिनेशन हो जाना, अपने आप को ही एलिनेटेड फील करना अपने आप के लिए. ठीक है. अपने आप से सेपरेट हो जाना. फाइनली ही डज नॉट फील कंसर्न एनी मोर. अपने आप के बारे में ही आप नहीं सोच रहे हैं, आपको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है कि आप लाइफ में क्या कर रहे हैं क्या नहीं, है ना. इट इज़ एन एक्सपीरियंस ऑफ लॉस ऑफ इंटरेस्ट और इन्वॉल्वमेंट इन नेसेसरी एक्टिविटीज लाइक वर्क. दीज एक्टिविटीज आर नो लॉन्गर गोल बट आर सिंपली इंड्यूर्ड एज अ मीन्स टू अदर नीडेड. देखो, अब आज के टाइम में काम कोई बहुत कम लोग हैं जो अपना काम इंजॉय करते हैं. मोस्ट ऑफ द पीपल आर सो एलिनेटेड बिकॉज कार्ल मार्क्स ने देखो पहले ही हमें दे दी थी एलिनेशन की थ्योरी. बट अगर आप अभी देखो तो आपको ये चीज़ समझ में आएगी. सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स कितने होते हैं, है ना. बट उनका काम कभी दिखता है क्या? क्या आपने कभी देखा है कि किसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर का काम आ रहा हो या उसके बारे में कुछ पता चल रहा हो? नो. बिकॉज इतने ज़्यादा हैं, इतनी लोग इतने ज़्यादा मोनोटोनस हो गए हैं कि उनको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है. उनको बस काम करना है, पैसे कमाने हैं, एंड उनके लिए काम बस एक मीन्स बन गया है. ठीक है. वो अपने आप में अब एंड नहीं है. इट इज़ द लॉस ऑफ सेल्फ. इससे क्या होता है, आप अपना सेल्फ खो देते हैं, आप अपनी आइडेंटिटी खो देते हैं, आपको पता ही नहीं है आप हैं कौन. ठीक है. द वर्कर गेट्स कन्फ्यूज वॉट ही इज़ और वॉट ही इज़ डूइंग. आपको ऐसा फील होता है एक वर्कर को कि जैसे पता ही नहीं है कि मैं क्या हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ. सो सेल्फ इंस्ट्रेंजमेंट का मतलब क्या होता है कि इंसान अपने आप से ही एक टाइम के बाद वर्कर स्ट्रेंज हो जाता है, स्ट्रेंजर बन जाता है वो अपने ही लिए, अपने ही आप को नहीं पहचान पाता. ठीक है. तो कुछ फीचर्स हम लोगों ने पढ़े, पावरलेसनेस, सेंस ऑफ आइसोलेशन, देन सेल्फ इंस्ट्रेंजमेंट, एंड वन मोर दैट वॉज नॉर्मलेसनेस.
सो दीज आर इम्पॉर्टेंट फीचर्स ऑफ एलिनेशन जो मैं पीडीएफ दूंगी, प्लीज इसको याद रखना, एग्जाम में इन सब चीजों से क्वेश्चन बन जाते हैं. नाउ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज कि इन सब बातों का सोल्यूशन क्या है. तो मार्क्स ने सोल्यूशन के बारे में भी बात की है. मार्क्स सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम ऑफ एलिनेटेड लेबर इज द कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट सोसाइटी. याद रखना कि सोल्यूशन के हिसाब से मार्क्स ने बताया कि कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट सोसाइटी में हम एलिनेशन को हटा सकते हैं. ठीक है, इन विच फोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन आर कम्युनली ओन्ड. फोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन जो भी हैं, जो भी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन हैं, वो सारे कम्युनली ओन्ड होंगे एंड स्पेशलाइज डिवीजन ऑफ लेबर इज अबॉलिश्ड. और ये जो चीज़ है ना कि आप एक चीज़ देखो, धीमे धीमे लाइफ में क्या होता है, जब हम अभी जैसे आप लोग सोशोलॉजी पढ़ रहे हो तो आप और कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ सकते हो, क्योंकि अगर आपको PhD करनी है तो आपको एकदम स्पेशलाइज स्टडीज आगे जाके करनी पड़ती है. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, कार्ल मार्क्स इसके अगेंस्ट है. कार्ल मार्क्स ने कहा कि स्पेशलाइजेशन जो है वो हटाना पड़ेगा, डिवीजन ऑफ लेबर हटाना पड़ेगा तो भी एलिनेशन जाएगा सोसाइटी से. ही बिलीव दैट कैपिटलिज्म कंटेन द सीड ऑफ इट्स ओन डिस्ट्रक्शन. वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, याद रखना, इससे क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार कि जो कैपिटलिज्म है वो उसको खत्म करने का जो सीड है ना वो उसके ही अंदर है. ठीक है, द कंसेंट्रेशन ऑफ एलिनेटेड वर्कर इन लार्ज स्केल इंडस्ट्रियल इंटरप्राइजेस वुड इनकरेज एन अवेयरनेस. देखो इनका कहने का मतलब था, क्यों है ये, कैसे अपने आप को कैपिटलिज्म डिस्ट्रक्ट कर देगा, ऐसे कि एक टाइम के बाद इतने ज़्यादा एलिनेटेड वर्कर हो जाएंगे कि वो सारे ही अवेयर हो जाएंगे अपने एक्सप्लॉयटेशन के, और एक कॉमन इंटरेस्ट बना के दे विल हैव अ ऑर्गेनाइजेशन एंड दे विल फाइट अगेंस्ट कैपिटलिज्म, और उसके बाद हमारा आएगा कम्युनिस्ट या फिर सोशलिस्ट सोसाइटी. ठीक है, तो ये आपको एज अ सोल्यूशन आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है. क्वेश्चन इसमें से आते हैं कि कार्ल मार्क्स ने क्या सोल्यूशन दिया था पूरी थ्योरी का. ठीक है, नाउ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक दैट इज आस्क्ड कि ये एलिनेशन का जितना भी हम लोगों ने पढ़ा अभी, ये कहाँ पर दिया हुआ है. तो ये जो बुक है इकोनॉमिक एंड फिलोसफिक मैन्यूस्क्रिप्ट्स 1844, बट ये पब्लिश हुई थी 1932 में आफ्टर द डेथ ऑफ कार्ल मार्क्स. सो ये बुक आपको याद रखनी है, क्वेश्चन पूछ सकते हैं एलिनेशन में, एलिनेशन के बारे में कौन सी बुक में बात की गई है. ठीक है, और ये चार टाइप्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं इसे. देखो एलिनेशन में क्या होता है कि आप अपने प्रोडक्ट जो बना रहे हैं उससे आप एलिनेट हो जाते हो, जो आपका प्रोसेस यानी आपका जो काम है, जो तरीका है, उससे आप एलिनेट होते हो, फिर आप अपने आप से भी एलिनेट हो जाते हो, और जो और भी फेलोज हैं, फेलो वर्कर्स हैं, स्पीशीज बीइंग मतलब जो फेलो वर्कर्स हैं उनसे भी आप एलिनेट हो जाते हो. तो ये चारों चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है, क्वेश्चन इनमें से पूछा जाएगा. एंड जो जितनी भी बातें मैंने अभी करी हैं वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, बहुत ही ईजी दिया हुआ है. ठीक है, तो जब मैं PDF दूंगी प्लीज इसे एक बार पढ़ लेना, कोई डाउट होता है तो मुझे आप टेलीग्राम पे पूछ सकते हो. नाउ दीज आर सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट कोटेशंस दैट आई हैव एडेड सो दैट आप इसे एक बार पढ़ लें. क्वेश्चन जनरली कोटेशन बेस पे पूछे जाते हैं क्योंकि कार्ल मार्क्स ने काफ़ी अच्छी चीज़ें लिख रखी हैं हमारे लिए. ठीक है, तो ये वेजेस के ऊपर है. देन दिस हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ फर्स्ट एज ट्रेजेडी सेकेंड एज फार्स. ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, सो यू हैव टू रिमेंबर ऑल दिस. देन रेवोल्यूशंस आर द लोकोमोटिव्स ऑफ हिस्ट्री. दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट लाइन दैट यू हैव टू रिमेंबर. ओके, एंड रिलीजन इज द ओपियम ऑफ मासेस ऑल्सो. So that's it for today. I hope you like this lesson. If you are a sociology student, don't forget to subscribe, and you can go to playlist from here and see all the things that I have provided. This is the Telegram channel. Please don't forget to join this. And this is my personal ID. So if you have any doubt, you can always ask. Thank you very much, guys. Keep learning.